I myself have come from a family where my Nanaji and my his younger brother, they were great naturopaths. And in Muzaffarpur, one of the first naturopathy hospital was set up by them. And so as a child, I grew up with my mud therapies and other therapies. So it is so again, which again shows that the ill effects of other systems of medicine, sometimes which have side effects, here we do not have it. But that, those are practices, those are skills, those are technical knowledge that somehow or the other we have to preserve, practice, and propagate it. So it is an important summit, I think, because it's going to, it's laying a stress and awareness on the various aspects of yoga and naturopathy and all related issues, which is important for us in our development of society, in our personal development, and in our development of mankind. I once again congratulate Dr. Trivedi and all the members associated when organizing this summit for this great step that you have taken. And I'm honored and I'm grateful to them for giving me, for making me part of this summit. Thank you very much indeed. And I look forward to more such participation in such summit. Thank you. We always believe in Sahitya Sangeet Kala Vihina Sakshat Pashu Puchh Vishanahina. Because for us, dance is yoga. And B.K.S. Iyengar had said, if the body is his temple and asanas are his prayers, as a dancer, I would say, the body is my temple and dance is my prayer. Thank you very much. Achievement Award for her outstanding contribution in the area of Kathak dance has led us to approach Padma Shri Guru Somnanarayan, and on behalf of the International Association of Educators of World Peace, which is affiliated to United Nations, ECOSOC, Economic and Social Council, UNDPI, and also UNESCO and UNICEF. Maybe also call upon Dr. Markandeya Rai Sahab, please come and join this important moment in according Lifetime Achievement Award on Padma Shri Guru Somnanarayan. And on behalf of IAWP, the President Charles Marchia, and on my own behalf, we have the proud privilege of presenting from the hands of Dr. David Frawley this Lifetime Award on Guru Somnanarayan. We have the proud privilege of inviting Honorable Pat Bhushan, Dr. David Frawley, who is an authority in the area of Hinduism and promotion of Hindu religion,
He has written many books, published in India and US, and in testimony whereof, we have great pleasure in inviting Ashutosh Ji here, the special award, World Yoga Studies and Research Award. World Yoga Studies and Research Award being conferred upon Honorable Padma Bhushan, Dr. David Frawley. के क्षेत्र में हमारे परम पावन आचार्य डॉक्टर लोकेश पुरी जी पिछले 25 वर्षों से कार्यरत हैं. अभी वो किसी महत्वपूर्ण कार्यक्रम में दिल्ली से बाहर गए हैं. मैं उनके साथी केनू जी से अनुरोध करूंगा कि यह विशेष पुरस्कार अपने हाथों प्राप्त करें और बाद में इसे आचार्य जी को देने. Industrious and entrepreneur who has dedicated his life towards creating hospitals in the area of naturopathy and yoga and allied sciences. S.N. Pandey to kindly come and enlighten all of us regarding the concept of holding this summit, as also the master plan paradigm he has envisaged for the coming 10 years as we are announcing yoga and naturopathy decade starting from today till the year 2027. May we request Dr. S.N. Pandey, the Director General of the School of Ayush Studies and Research, to present his address. Thank you. Dr. Gandhi ji, Adarnay Sri Markandey Rai ji, Air Marshal M.J. Verma sir, Dr. L.K. Verma sahab, Major General Dilawar Singh ji, Adarnay Padma Bhushan David Frawley sahab, aur Manja Singh, sabhi mitragan, K.C. Yadav ji, upasthit bandhuon. आज जब मैं यहाँ खड़ा हूँ इस शिखर सम्मेलन के अवसर पर, मुझे कई चेहरे जो पुराने हैं उनके साथ मैंने बहुत साल काम किया, वो सारे चेहरे एक एक दिखाई पड़ रहे हैं ऐसे जैसे टेलीविजन पर किसी को देख रहा हूँ. योग की बातें करते हैं मुझे स्वामी धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी याद आते हैं. स्वामी धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी
का एक युग था और मैं उनका 10 साल तक सहयोगी रहा हूँ। हमारे बॉस थे इमीडिएट बॉस और योग को गुफाओं से निकाल करके और जन जन तक पहुँचाने में उनके योगदान को भुलाना नहीं चाहिए। ऐसे ही और कई लोग स्वामी देवानंद जी थे, स्वामी शिवानंद जी के शिष्य। शिवानंद जी दो हैं, लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। एक कामाख्या में भी शिवानंद जी महाराज और कामाख्या के शिवानंद जी महाराज का वो योगदान है कि पूरे नॉर्थ ईस्ट में उन्होंने योग को फैलाया। उनके डायरेक्ट शिष्य देवानंद सरस्वती जी महाराज थे और जिनका बहुत बड़ा योगदान है। और सन 1929 में उन्होंने कामाख्या में एक योग अध्ययन केंद्र की स्थापना की थी। स्वामी आनंदानंद जी जयपुर में थे। तो ऐसे ही योग के कई चेहरे जब मैं आज यहाँ बैठा हुआ था तो मुझे दिखाई पड़ रहे थे, याद आ रहे थे। ऐसे ही नेचुरोपैथी की जब बात हम पूछते हैं, हमारे गुरु डॉक्टर के आर दिलकश जी मुझे याद पड़ रहे थे, महान प्राकृतिक चिकित्सा विशेषज्ञ। और कई लखनऊ इस मामले में जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है, योग और नेचुरोपैथी के लिए उस शहर का अपना योगदान है। डॉक्टर दिलकश जी वहाँ के थे, डॉक्टर एस जे सिंह जिन्होंने सैकड़ों किताबें लिखी नेचुरोपैथी पर, जिनकी किताबें देश विदेश में काफ़ी अच्छी स्थान रखती हैं उनके कई दृष्टि से, लखनऊ के ही थे। डॉक्टर हीरा लाल जी लखनऊ के पास एक शहर है उन्नाव, ये वैसे चेहरे थे। डॉक्टर मोदी गोरखपुर के, डॉक्टर जे एम जस्सा वाला, डॉक्टर क्या नाम उनका कुलरंजन मुखर्जी, ये तमाम नाम मुझे याद पड़ रहे थे जिनके साथ मैंने बहुत साल बिताए, आज वो नहीं है। और इन लोगों का योगदान है कि आज योग और प्राकृतिक चिकित्सा एक ऐसी स्टेज पर पहुंची है जहां ग्लोबल रिकॉग्निशन, और ये रिकॉग्निशन यहां तक पहुंचे हैं, इसमें लोगों का जो योगदान है उसको भुलाना नहीं चाहिए। और आप देखिए कि हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जैसे ही यूएनओ में प्रस्ताव रखा, विश्व के तमाम देशों ने योग को योग दिवस मनाने के लिए राजी हो गए। तो ये राजी ऐसे नहीं हो गए कि किसी एक व्यक्ति के कहने से आए, योग ने पूरे विश्व में एक ऐसा स्थान ग्रहण कर चुका था कि जहाँ राजी होना ही था। आज सारा विश्व एक मत है कि आज की जो समस्याएं उनके समाधान में अगर कोई सबसे बड़ा हथियार है तो वो योग है। इसमें किसी भी एक्सपर्ट की दूसरी राय नहीं। इसी तरह से नेचुरोपैथी आज ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड साइंस है। तो सबसे पहले तो मैं उन सारे गुरुओं का, उन सारे मित्रों को जिन्होंने इस पैथी को यहाँ तक लाने में योगदान दिया है, सबको नमस्कार करता हूँ। और हमें लगता है कि आज हमें आदरणीय प्रोफेसर पी आर त्रिवेदी जी का विशेष रूप से अभिनंदन करना है, तो उनके वजह से आज ये प्रथम सम्मेलन इतना शानदार तरीके से यहाँ मनाया जा रहा है। मैंने जीवन में योग नेचुरोपैथी के तीन फेज देखे। एक वो फेज था जब योग नेचुरोपैथी को क्वैकरी कहा जाता था। हम लोग, मैं 1967 में योग नेचुरोपैथी के फील्ड में आया और उस वक्त तक
बड़ी बुरी दशा थी निचुर हुई थी कोई टीचिंग एंड ट्रेनिंग का स्टैंडर्डाइजेशन नहीं था सरकारी कोई मान्यता नहीं थी कहीं से कोई सपोर्ट नहीं था लेकिन कुछ लोग थे बड़े डेडिकेटेड टाइप के जो देश में योग निशुल्पेथी का प्रचार कर रहे थे लेकिन जो प्रैक्टिशनर्स थे डर डर के प्रैक्टिस करते थे अगर उनका कोई केस खराब हो जाए तो और पेथी के जो डॉक्टर्स थे वो उस केस को लेने में बड़ा आनाकानी करते थे और उसका मूल कारण ये था कि प्राकृतिक चिकित्सा एक ऐसी विधा है जो आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के कई मान्यताओं का समर्थन नहीं करती है बल्कि उनको अपोज करती है बैक्टीरिया की जो बैक्टीरिया और वायरस की थ्योरी है वहाँ से लेकर के और लोगों को चिकित्सकों पर डिपेंडेंट बनाने तक का जो प्रक्रिया है वो सारे के विरोध में प्राकृतिक चिकित्सा है और ये जो प्राकृतिक चिकित्सा जब शुरू हुई तो इसको लोग कहते थे ये ग्लोबल माइनॉरिटी हेल्थ मूवमेंट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये माइनॉरिटी हेल्थ मूवमेंट के नाम से प्रसिद्ध फिर एक फेस आया क्योंकि प्रैक्टिशनर्स ने ये प्रूव किया कि ये पेथी कारगर है तो वो विरोध बंद हुआ विरोध बंद होने का मतलब समर्थन का आना नहीं है विरोध बंद हुआ है लोग उतना विरोध नहीं करते थे योगा नेचुरोपैथी का कोई करता था योग नेचुरोपैथी तो लोग सोचते थे चलो कुछ कर रहा है वो दूसरा फेज था आज मैं तीसरा फेज देख रहा हूँ कि हर जगह योग नेचुरोपैथी का स्वागत है आज योग का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जा रहा है ये तो तीन फेज मैंने देखे अपने जीवन में खुद के और इसके लिए मैं अपने उन तमाम पुराने साथियों का जिन्होंने इतने डेडिकेशन के साथ तमाम कष्ट सह करके इस पृथ्वी के लिए अपने जीवन को अर्पित किया उन सभी को मैं नमन करता हूँ और अभी शोभना नारायण जी चली गई हैं बाकी कई लोग हैं ऐसी गैलेक्सी ऑफ एक्सपर्ट्स और ऑगस्ट गैदरिंग नेचुरोपैथी के सेमिनार्स में बहुत कम देखने को मिलती थी हमारी संगठन एक है इंडियन नेचुरोपैथी प्रैक्टिशनर्स एसोसिएशन उसके मुख्य महोदय यहाँ बैठे हुए हैं चंद्रोल भाट मैं चाहता हूँ कि आप और डॉक्टर एम के शर्मा आए हैं इनका के प्रतिनिधि कि आप लोग सबसे पहले तो प्रोफेसर पी आर त्रिवेदी जी का सम्मान करिए और यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं इस मंच पर सभी को आप उनसे कम एक टोपी और साफा पहना करके सम्मानित करिए ताकि लोग आइए शर्मा जी इधर से आ जाइए आगे सर को पहले तो टोपी पहनाइए और इनपा की तरफ से और सम्मेलन की तरफ से सम्मान करिए सबको टोपी और मेजर जनरल दिलावर सिंह जी हेलो नेहरू युवा केंद्र से आप डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर वर्मा साहब हेलो एयर मार्शल पता नहीं हालांकि फोन बंद हो गया था मेरा मतलब कॉल कट गई थी सुबह 10 बजे का टाइम रखेगा तो 12 बजे तक काम होगा हाँ वही बात मैडम जरूर सम्मान नहीं मैं तेरे पास आ जाऊँगा यार इससे क्या बात है वही बुला लूँगा
चल मैं उनके साथ आ जाऊंगा, बता कितने बजे का टाइम रखूं। ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे पास तो घोड़ा है अपना, कोई दिक्कत नहीं, वो भी जो उनके पास भी जा जाए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, और उसकी वो जो आएगी लड़के की माँ आएगी शायद पहले देखने के लिए, बाप आएगी, हाँ उसकी मामा है, और लड़का भी नहीं है कोई, लड़कियाँ लड़कियाँ हैं यार उस फैमिली में। हाँ ठीक है, पता नहीं चाह रहे हैं ऐसे कुछ है। हाँ बाकी सबकी होली, शायद एक या दो ही कवारी रह गई है उस।